इस जंगल में एक चालाक चोर खरगोश रहता था जो रोज किसी न किसी का खाना चुरा लेता था। सभी जानवर उससे बहुत परेशान थे, लेकिन कोई भी चोर को पकड़ नहीं पा रहा था। उसी जंगल में एक ईमानदार कुत्ता भी रहता था जो हमेशा सच और न्याय का साथ देता था। एक दिन कुत्ते ने फैसला किया कि वो चोर को पकड़कर ही रहेगा। कुत्ते ने ध्यान से पैरों के निशान देखे और धीरे धीरे चोर तक पहुंच गया। कुत्ते ने देखा चोर कोई और नहीं बल्कि वही चालाक खरगोश था। खरगोश डर गया और अपनी गलती मान ली। उसने सबसे माफी मांगी। कुत्ते ने उसे माफ कर दिया और खरगोश ने वादा किया कि अब वो कभी चोरी नहीं करेगा। सीख: ईमानदारी हमेशा जीतती है।